बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाई और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है जी, जब गाड़ी ज़्यादा झटके लेने शुरू कर दे, अगर स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दे तो किस चीज़ में मसला होगा, ये पेट्रोल गाड़ी। तो आज मेरा टॉपिक इस पर होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक देखना है ताकि मेरे दोस्तों को सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ बेल के बटन को ज़रूर एंटर करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपको आसानी से मिलती रहे। चाहे दोस्तों 1000 सीसी हो, 796 सीसी हो, सुजुकी हो, पेट्रोल गाड़ी कोई भी हो सकती है। अक्सर गाड़ियों में इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता है, गाड़ी जब खड़ी करते हैं स्टार्टिंग नहीं देती, धक्के से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद गाड़ी सलफ सही लगाती है अपनी जगह पर, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तो सबसे पहले इसका मैं आपको बताऊंगा इसमें क्या मसला आता है जी। ये टायर हमने निकाली है जी। उसके बाद ये आप इसके अंदर, अगर मैं आपको दिखा सकूँ तो कचरा आप देख सकते हैं। ये कचरा, इसमें इतना ज़्यादा कार्बन आया हुआ है, तो किस वजह से आता है कार्बन? वजह आता है क्योंकि करंट आगे मुकम्मल पास नहीं करती, क्योंकि किसी वक्त आगे थोड़ा सा करंट तेज़ हो जाता है, किसी वक्त देखो करंट आगे बिल्कुल देती नहीं है। तो इसके लिए सबसे पहले हम इसका कैप खोलेंगे। कैप को ओपन कर दिए हमने। ये पेट्रोल गाड़ी में अक्सर ये मसला आ जाता है। ये देखें, इसके अंदर आप कार्बन भी देख सकते हैं। ये करंट इसमें से सही नहीं गुजरता, तो जिसकी वजह से ये देखें, तो इसकी वजह से गाड़ी स्टार्टिंग में भी प्रॉब्लम देती है और गाड़ी झटके भी लगाती है। ये आप कार्बन देख सकते हैं, क्योंकि इसमें से सही तरीके से करंट पास नहीं हो रहा। ये देखें, ये आप कचरा इसका देख सकते हैं कितना ज़्यादा कार्बन है। जब भी आपकी गाड़ी में इस तरह का मसला आ जाए तो आपने क्या करना है, ये प्लग वाली तारें खोल के, क्योंकि अक्सर गाड़ी आप सर्विस करवाते हैं तो ये आहिस्ता आहिस्ता इसमें कार्बन जमा हो जाता है। क्योंकि जब भी आप इसकी ट्यूनिंग करवाएं तो ये देखें, कभी भी इसमें और भी ज़्यादा कचरा, ये आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। तो गाड़ी, पेट्रोल गाड़ी इस तरह मसला करती है। जब भी आप ट्यूनिंग करवाएं, इस कैप को, इसकी जो वायरें हैं, लीडें हैं, तो इनको मुकम्मल उतार के इसकी कैप की अंदर से आपने मुकम्मल सफाई करने हैं, क्योंकि आपकी गाड़ी के झटके भी ख़त्म हो जाएंगे और स्टार्टिंग में प्रॉब्लम नहीं देगी। वो इसके कार्बन की वजह से जो है ना, गाड़ी आपकी बहुत ज़्यादा मसला करती है। तो इसको अभी तीनों तारों को खोल के कैप को मुकम्मल साफ़ करेंगे। साफ़ करके फिर मैं अपने दोस्तों को ये चेक करवाता हूँ। कचरा भी आप देख सकते हैं किस हिसाब से कचरा है इसमें। तो करंट ये कैसे पास करेगी। अभी भी इसमें कचरा बहुत ज़्यादा। ये देखें, प्लग वाली वायर बिल्कुल सही है, जो मेन करंट देती है कोयल वाली तार, इसमें देखें किस तरीके से कार्बन था। ये देखें कितना ज़्यादा, क्योंकि करंट जब गाड़ी सही पास नहीं करेगी तो आप गाड़ी मुख्तलिफ मसले आएंगे, मुख्तलिफ झटके लगाएगी, स्टार्टिंग प्रॉब्लम करेगी, गाड़ी पिकअप सही नहीं करेगी, तो काफ़ी सारे मसले आते हैं। ये छोटा सा काम करेंगे तो ये काम जब भी ट्यूनिंग कराएँ आपने वो खुद भी कर सकते हैं कैप खोल के। तो बाज़ दफ़ा का बाज़ स्क्रू लगे होते हैं, बाज़ का सादा कैप होता है क्लिप वाला, तो आप इजीली इसको खोल के, ये छोटा सा काम था लेकिन बहुत काम की चीज़ थी। लेकिन ये इन्होंने प्लग चेंज किए, पॉइंट इसका चेंज किया, मुख्तलिफ़ चीज़ें इसकी चेंज की, लेकिन गाड़ी में मसला ख़त्म नहीं हो रहा था। तो इसमें ये आप देख सकते हैं मसला ये है इसके अंदर। ये इसका या कैप चेंज करें या इसके अंदर की मुकम्मल सफाई आपने लाज़मी करनी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी गाड़ी अब स्टार्ट हो गई है। तो ये अमूमन जब हमारी ये ज़्यादातर इलाके में, क्योंकि सीएनजी है, सीएनजी के ऊपर इसका करंट कमज़ोर हो जाए तो ये बहुत ज़्यादा मसला करती है। पेट्रोल पर अगर करंट कमज़ोर है, क्योंकि पेट्रोल ताकतवर है, तो ये देखें अभी ये काम अगर सीएनजी के ऊपर है, आपकी गाड़ी ज़्यादा चल रही है तो यही चीज़ आपको लाजमी करनी होगी। तो अब हम गाड़ी की स्टार्टिंग चेक करेंगे, क्योंकि पहले गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी।
ये छोटा सा काम होता है लेकिन बहुत काम की चीज़ है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें ताकि मेरे और दोस्तों को भी चीज़ का फ़ायदा हो। इस तरह अच्छी अच्छी मैं वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। दुआओं में ज़रूर याद रखना है जी, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।